नमस्कार। आज हम थोड़ा डिस्कस करेंगे कि टीबी बाकी खांसी के मरीज़ों से कैसे डिफरेंट है। देखिए, खांसी एक ऐसा सिम्टम है जो बहुत कॉमन है, लेकिन अगर आपकी खांसी 2 हफ्तों से ज़्यादा है, अगर आपकी खांसी के साथ आपको बलगम में खून आ रहा है या फ़ीवर हो रहा है, साथ में बहुत ज़्यादा वेट लॉस है, आपकी भूख एकदम मर गई है या उसके साथ आपको सांस की तकलीफ़ हो रही है, तो ऐसे लक्षण अगर हैं तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इवन अगर आपको सिर्फ खांसी है जो 2 हफ्ते से ज़्यादा हो गई है, तब भी आपके दिमाग में टीबी आनी चाहिए और आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि कोई भी खांसी अगर 2 हफ्ते से ज़्यादा है तो वो टीबी हो सकती है।